बैकासनास। सबसे पहले शवासन में लेट जाइए एंड टेक 4 to 5 डीप ब्रीथ्स। इट हेल्प्स इन कामिंग योर सेंट्रल नर्वस सिस्टम माइंड एंड रिड्यूसेस स्ट्रेस हेडेक फटीग एंड एंजाइटी एंड हेल्प्स इन लोअरिंग ब्लड प्रेशर। अर्ध हलासना द प्लाउ पोज बाय लाइंग ऑन द फ्लोर हैंड एंड लेग स्ट्रेट लिफ्ट वन लेग टू द 90 degree एंड कीप द अदर लेग ऑन द ग्राउंड होल्ड इट फॉर 10 to 15 seconds देन डाउन रिमेंबर टू ब्रीद इन स्लोली while raise the leg hold the breath and then breathe out and bring your legs down repeat with another leg it helps to get rid of constipation overcome digestive issue helps in weight loss toned your belly and stimulates abdominal organs You can practice with another variation also by joining both the legs. Keep your hand with the thighs. Slowly breathe in. Raise the leg perpendicular to the ground, keeping the knee straight. Hold in the breath. Stay in that position. Then breathe out and bring your legs back to the ground. Repeat this asana 3 to 5 times for best results. Always seek expert or your physician advice before practicing any kind of yoga asanas. Ardha Pavan Mukt Asana, half wind relieving pose, lie flat on your back, ensuring that your feet are together and arms are placed beside your body. Take deep breath. Bend your right leg, exhale and pull right leg to your chest by interlocking your fingers at knee. Hold it for 10 to 15 seconds. Inhale and extend your right leg back to the floor. Repeat this with another leg. This asana helps in relieving most of the unwanted gases from the digestive system, improve quality and efficiency of digestive system, bloating, constipation, acidity and menstrual disorders, impotence and sterility. अगर आपका कोई abdominal surgery हुआ है या pregnant woman should avoid this asana. Now Purna Halasana, full plow pose. Join both your legs and lift them up slowly. Put it behind the head. If possible, touch your toes on the ground by keeping your leg straight. And dheere dheere comfortably breathe karte rahein. As per your convenience and then bring back to the normal position after holding it for 10 to 15 seconds repeat this asana for 2 to 3 times it helps in calming your brain adding fresh blood to the throat and pressing your thyroid glands with your chin it gives powerful stretch to your neck and spine Sarvangasana shoulder stand exhale lift your legs and midsection up put your palm on the back and with the help of elbow and palm support your entire body breathe slowly and maintain the posture as long as comfortable it helps in increasing blood flow to your head and brain relief in headache giddiness
नौशिया, फंक्शनल डिसऑर्डर ऑफ आई, ईयर, नोज एंड थ्रोट अलोंग विथ रेस्पिरेटरी, डाइजेस्टिव, रिप्रोडक्टिव एंड नर्वस सिस्टम, इट ऑल्सो बूस्टिंग द इम्यून सिस्टम. रिपीट दिस आसना फॉर 2 to 3 टाइम्स एंड डोंट ट्राई टू इंक्रीज द टाइमिंग इमीडिएटली, रादर देन इंक्रीज द टाइम ग्रेजुअली. सर्वांगासन करने का टाइम धीरे धीरे बढ़ाइए, एकदम से 1 या 2 मिनट मत कीजिएगा. एज अवर बॉडी इज नॉट यूज टू सस्टेन ब्लड फ्लो इन एंटी ग्रेविटी मोशन. नवासना बोट पोज, लाइंग ऑन द ग्राउंड स्ट्रेट, लिफ्ट बोथ ऑफ योर लेग्स अप टू 45 डिग्री फ्रॉम द ग्राउंड एंड लिफ्ट योर हैंड्स पैरेलल टू द लेग्स. एंटायर बैलेंस ऑफ द बॉडी इज ऑन द बटक्स एंड मेक एन एंगल ऑफ 90 डिग्री टू 120 डिग्री, वॉट एवर मेक यू फील कंफर्टेबल बिटवीन योर अपर एंड लोअर हाफ ऑफ द बॉडी. रिपीट दिस आसना फॉर 2 to 3 टाइम्स बाई होल्डिंग इट फॉर 10 to 15 सेकेंड. दिस आसना स्ट्रेंथन्स योर एब्डोमिनल एंड स्पाइन, स्टिम्युलेट किडनीज, इंटेस्टाइन्स, रिलीव स्ट्रेस एंड स्ट्रेंथन्स योर कोर. ग्लूट स्ट्रेच, सुशीरंध्रासना, पुट योर लेफ्ट एंकल ऑन योर राइट नी, होल्ड योर राइट नी फ्रॉम बोथ योर हैंड्स एंड स्ट्रेच टूवर्ड्स योर हेड. होल्ड इट फॉर 10 to 15 सेकेंड्स और एज मच एज पॉसिबल, देन रिलीज. रिपीट दिस फ्रॉम अनदर लेग एज वेल. डू दिस आसना फॉर 2 to 3 टाइम्स टू गिव अ कंप्लीट स्ट्रेच टू योर ग्लूट मसल एंड थाई मसल. इट ऑल्सो गिव स्ट्रेच टू योर नी एंड स्टिम्युलेट्स इंटेस्टाइनल ऑर्गन्स. सुप्त उदारकर्षासना, स्लीपिंग एब्डोमिनल ट्विस्ट. लाई डाउन शवासना, बेंड योर नीज टू अप एंड ओपन योर आर्म्स, देन बेंड योर नीज टू द राइट, ट्राइंग टू टच द ग्राउंड. होल्ड इट फॉर 15 to 20 सेकेंड्स एंड रिपीट फ्रॉम अनदर साइड. यू कैन सी दिस विथ अनदर एंगल. इट हेल्प्स टू गिव यू कंप्लीट स्पाइनल ट्विस्ट, स्ट्रेचेस योर एब्डोमिनल, हेल्प इन रिमूविंग एक्सेस बेली फैट, स्ट्रेचेस द मसल्स ऑफ द होल बॉडी, रिलीफ फ्रॉम मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स. इट फर्दर इम्प्रूव्स डाइजेशन बाई सिक्रीटिंग सेवरल जूसेस फ्रॉम ए स्ट्रेच ऑफ लिवर, पैंक्रियाज, इंटेस्टाइन एंड कंप्लीट एब्डोमिनल. पादवित्रासना, बोथ लेग रोटेशन. जॉइन बोथ ऑफ योर लेग्स एंड रोटेट इन अ सर्कुलर मोशन इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन 10 to 15 टाइम्स एंड देन इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन 10 to 15 टाइम्स. कीप बोथ ऑफ योर हैंड्स अंडर योर वेस्ट टू गिव सपोर्ट. इट हेल्प्स इन स्ट्रेंथनिंग योर कोर, एब्डोमिनल एंड पेल्विक रीजन. While rotation, try to keep your leg as straight as possible. To make it more challenging, you can tie ankle weights near your ankle and then complete this yogasana. Dui Chakrasana, cycle pose. अपने दोनों हाथों को
अपने वेस्ट के नीचे रख लीजिए, कमर के नीचे रख लीजिए, एंड देन रोटेट योर बोथ द लेग्स एज इफ यू आर ड्राइविंग अ साइकिल, जैसे हम लोग साइकिल चलाते हैं वैसे दोनों लेग्स को घुमाना है, 10 times फॉरवर्ड एंड 10 times बैकवर्ड। देन फॉर सेकेंड वेरिएशन दोनों लेग्स को ज्वाइन करके साथ में घुमाना है आगे की तरफ, 10 times फॉरवर्ड एंड देन 10 times बैकवर्ड। दिस ऑल्सो हेल्प इन रिमूविंग एक्सेस फैट्स अराउंड योर वेस्ट एंड स्ट्रेंथनिंग योर कोर पेल्विक रीजन एंड हेल्प्स इन वेट लॉस। फ्लटर किक्स, कीप बोथ ऑफ योर हैंड्स अंडर योर वेस्ट एंड लेग्स स्ट्रेट। नाउ लिफ्ट लेग्स अल्टरनेटली लाइक सीजर्स एंड डू इट फॉर एटलीस्ट 10 times फ्रॉम बोथ द लेग्स। नाउ क्रिस क्रॉस कोर एंड लेग एक्सरसाइजेस विथ हैंड्स अंडर योर वेस्ट, जस्ट क्रिस क्रॉस बोथ द लेग्स एज यू आर सीइंग इन द वीडियो। डू इट फॉर 10 to 15 times फ्रॉम बोथ द लेग्स। ऑल दीज एक्सरसाइजेज बेनिफिशियल इन फाइटिंग बेली फैट्स, मेक योर पेल्विक रीजन एंड एब्डोमिनल स्ट्रॉन्ग। नाउ अनंतासना साइड लेग रेज पोज, साइड से लेट जाइए विथ योर बॉडी स्ट्रेट एंड एक लेग्स को आप ज़मीन पे ही रखिए, दूसरे लेग को ऊपर उठाइए। डू इट 10 repetitions फ्रॉम बोथ द साइड्स। अनंतासना गिव स्ट्रेच टू द हिप्स इनर थाई एंड एब्डोमिनल मसल्स। इट ऑल्सो इंक्रीज द ब्लड फ्लो इन पेल्विक रीजन। अनंतासना हेल्प टू रिलीव फ्रॉम लोअर बैक पेन। इट इज हेल्पफुल इन ट्रीटिंग डिसऑर्डर्स रिलेटेड टू द यूरिनरी ब्लैडर, यूटेरस, प्रोस्ट्रेट, टेस्टिस एंड ओवरी। इट इज ऑल्सो बेनिफिशियल इन करेक्टिंग menstrual disorder. This asana benefit all yoga practitioners no matter what their age or level. Setubandh asana, the bridge pose. Lie down on the yoga mat and place your heels as close as possible to your hips. Then breathe in and lift your midsection up while tuck your shoulders in. Hold it for 10 to 12 seconds, then breathe out and come down to yoga mat slowly. It stretches the chest, neck, spine, hips and calms the brain and central nervous system. Chakrasana, the wheel pose. Lie on the yoga mat, put your hands near to your ears and feet near to your hips. Breathe in and lift your full body up. Hold it for 10 to 15 seconds, then slowly exhale and come down onto yoga mat. This is one of the most powerful yogasana which strengthens your hands, shoulders, stretch your spine, abdominal, thighs and enhance overall body flexibility. It also targets lungs and enhance overall respiratory functioning. That's it friends. If you like this video, please like, share and subscribe.